सो दोस्तों आज हमारे पास आ रखी है राइडर, जिसके कि पिछले व्हील में आवाज़ आ रही है। टायर घुमाने पे बहुत ज़्यादा जो है गाड़ी आवाज़ कर रही है और ब्रेक भी ढंग से प्रॉपर काम नहीं कर रही। जैसे हम ब्रेक दबा रहे हैं तो टायर जो है जाम हो रहा है उसके साथ ही। तो देखते हैं भाई इसमें क्या दिक्कत है। सबसे पहले इसमें इसका टायर खोल लेंगे। ये नट वगैरह हमने खोल लिया है। तो मेन हम इसके ब्रेक शू चेक करेंगे कि ब्रेक शू किस कंडीशन में है। तो ये हम इसकी ड्रम प्लेट निकालते हैं बाहर। ये देखिए अंदर। तो दोस्तों ये देखिए, जो ये ब्रेक शू के स्प्रिंग होते हैं, ये एक स्प्रिंग जो है इसका टूट गया है, जिसकी वजह से ये टुकड़ा सारा इसके अंदर रगड़ खा खा के देखिए कितना ड्रम को भी डैमेज कर दिया इसने। दोस्तों ऐसी अगर कभी आवाज़ आए तो आप जल्द से जल्द अपनी गाड़ी में ब्रेक शू का स्प्रिंग चेक करवाएं या ब्रेक शू रिप्लेस करवाएं।